LudenMali.pk चैनल देखने वाले तमाम मुझे दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अगर आप साहिवाल, चोलिस्तानी या फिर देसी नस्ल की दूध वाली गायें ज़िला बहावलनगर की मदरसा मंडी से खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को अपने शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखना है। मेरा नाम मोहम्मद असगर है दोस्तों, और एक तारीख है 11 मार्च, दिन है हफ्ते का। दोस्तों सुबह के जो टाइम है वो भी 11 के करीब हो चुका है और इस वक्त भरपूर जो जानवर हैं वो डाउन हो चुके होते हैं, चूँकि कम रेट सुनकर ये जो व्यापारी होते हैं इस वक्त तक इनका जहन भी बन चुका होता है कि कम रेट्स पे सेल आउट कर दिए जाएँ। साथ रहिएगा, आपको नंबर 1 से यहाँ से शुरू कर लेते हैं जी, इनकी डिटेल पूछते हैं कि भाई क्या डिमांड कर रहे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। गुस्सा कर के जनाब कितना रेट मांग रहे हो गां दा? नहीं जी, मैं तो ਲਈ ਵੇਚ ਲਈ ਲਈਏ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਲਈਏ? ਚਲੋ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ। आंदा पे नहीं कितने दी लई? 74 दी। 74 दी लई है। चलें जी, कहते हैं 74,000 की मैंने परचेज़ किए जी मंडी से, और ये देख लीजिएगा। आगे चलते हैं जी, जो वो उन भाइयों से बात करेंगे जो सेल करने के लिए मंडी में मौजूद हैं, और इस तरह की आपको क्वालिटी वाली गायें इधर से मिल जाएंगी। ये देखें, साथ में बच्चा भी है जी, और बाकी डिटेल भाई से पूछेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सर की नाम जनाब तुहाडा? अली अहमद। अच्छा अली साहब, किनवें सूबे च पहले बछड़ा बछड़ी नाल बच्चा जी, दुध कितना दे रही सर? 8 किलो दो टाइम दा जी जी। की डिमांड कर रहे हो जनाब? 145 और फाइनल कितने तक करोगे रियायत नाल? 135 1,35,000 आखिरी है? हाँ जी। मजीद कोई 25 का दोस्त आ जाए तो की इरादा बन जाना कि नहीं? वादा घाटा कर ला हो जाएगा, जबरदस्त हो गया। नंबर दसो जनाब अपना। 0304 जी जी 076 जी जी। 7143। चलें जी, मुकम्मल डिटेल आ चुकी है। गाय को चेक कर लीजिएगा। थान में जो है वो थोड़ा सा इन्फेक्शन देखा जा रहा है। हो सकता है कि बाज़ का जानवर जब बैठते हैं तो लकड़ वगैरह भी लग जाती है। तो आपके सामने जी क्वालिटी आपको मज़ीद आगे चलकर कुछ और भी चेक करवाते हैं। इसी तरह से देखते जाइएगा, साथ रहिएगा, आखिर तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, और वीडियो को अभी से लाइक कर दें। ये देखें जी, इसका हवाना चेक करें, बाकी स्ट्रक्चर और इसकी प्राइस का अंदाज़ा भाई से करते हैं कि क्या डिमांड कर रहे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम भाई। सर कितना रेट मांग रहे हो गां दा? 170। 1,70,000 डिमांड कर रहे हो? हाँ जी। दूध कितना दे रही जनाब? दूध 14 किलो 2 टाइम दा। चुआइयां करके गारंटी ना? हाँ जी, गारंटी ना। जबरदस्त हो गया। रियायत करो कितनी कर दो? रायत कर ले से मतलब 40 का इरादा बन जाना, भरा कोई राबता करे तो। 1.5 तक दा। नंबर दसो अपना। नंबर दसो। नंबर 0303 जी जी 3147 0303 3147 जी 056 अब तक इनका मोबाइल नंबर आ चुका जी। गाय को चेक कर लीजिएगा, बैक साइड से भी रेट और गाय पसंद हो रब्ता करके आप इनसे ख़रीदारी कर सकते हैं जी। और ये जी बच्चे के बगैर है, यकीनन कम प्राइस वाली होगी, तो इस भाई से भी पूछ लेते हैं कि क्या डिमांड करें जी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। सर बच्चा नाल नहीं है जी? नहीं जी, 3 महीने कन्फर्म गब्बन है। कंफर्म कब बने? हाँ जी। गारंटी नाल जी। अच्छा माशाल्लाह। दूध कितना दे रही सर? दो 2 टमाटर 7 लीटर। 7 लीटर कर रही है। की डिमांड कर रहे हो? डिमांड 1,05,000 रुपया। फाइनल कितने तक करोगे आज? फाइनल 95 दी। नंबर दसो। 0307 जी 15 16 जी 038। हो गया। चलिए जी, मोबाइल नंबर आप तक भी आ चुका है, और 3 मंथ की कहते हैं प्रेग्नेंट है। अगर आपको ये गाय पसंद हो तो रात यकीनन कर सकते हैं। प्रोफेशनल है भाई, और मंडी में इस तरह की शानदार क्वालिटी वाली गायें हमेशा लेके आते हैं। आगे की तरफ बढ़ेंगे जी, आपको कुछ और भी गायें चेक करवा देते हैं। ये देखें, इसका रेट भी पूछेंगे, अगरचे हवाना इतना ख़ास नहीं है, बाकी कलर स्कीम है ये बहुत ही अच्छी है। रेट पूछते हैं भाई से कि क्या डिमांड कर रहे हैं, साथ रहिएगा जनाब। जी जनाब, कितना रेट मांग रहे हो? 135 दूध कितना दे रही है? दुध है कोई 5 किलो। ठीक हो गया। नंबर दसो अपना जी। 0323 जी जी 91 51 जी 182 जी 182 अब तक इनका मोबाइल नंबर आ चुका जी। कहते हैं कि जो है गाय अच्छी है जी, चोलिस्तानी क्रॉस में है। अगर आपको दोस्तों ये रेट और गाय पसंद हो तो इनके नंबर पर रब्ता करें, खरीदारी इनसे कर सकते हैं जी। आगे की तरफ बढ़ते हैं जी, चूँकि टाइम जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, तो यही सिलसिला इस तरफ देखें तो 11 से ऊपर का टाइम हो चुका है। जानवर काफ़ी बड़ी तादाद में सेल आउट भी हो चुके हैं, और हमने आज खुद भी ख़रीदी हैं 2 गायें, तो वो भी शायद मैं आपको चेक करवा दूँ इसी वीडियो में। उसके अलावा साथ रहिएगा, इस तरह की गायें मैं आपको ये मतलब लेंथ में तो अच्छी खासी है, लेकिन कद इसका ख़ास नहीं है। छोटे कद वाली कोडू भी बोल सकते हैं इसको। बाकी जो है वो रेट का भाई से पूछते हैं। क्या सर कितना रेट मांग रहे हो जनाब? भाई साहब 85,000 85,000। दूध कितना दे रही है? 5 किलो। ये तो कद क्यों छोटा रह गया जनाब? बस ये नस्ल ही है। अच्छा, नस्ल इस तरह दी है। जी जी। नंबर है जी अपना मोबाइल नंबर? याद बोलो। 0320 जी जी 86 52 503 जी 503 अब तक इनका मोबाइल नंबर आ चुका जी। गाय को चेक कर लीजिएगा। ये देखें जी, इस तरह की गाय मौजूद है, बिल्कुल छोटा सा कद है। आपको पसंद हो इस तरह की, आपकी रिक्वायरमेंट हो, ज़रूरत है तो रब्ता करें, ख़रीदारी आप इनसे कर सकते हैं जी। और ये गाय भी चेक करें माशाल्लाह। इसका हवाना आपको चेक करवाऊँ तो ये देखें। बाकी कोशिश करते हैं कि बैक साइड पे जाके इसका बच्चा भी आपको दिखा दें, तो ये बच्चा भी चेक कर लीजिएगा। ये देखें माशाल्लाह बड़ी शानदार है जी। और किनवा वारा जनाब इसका? दूजा बार है।
दूजा बारा जी हाँ और बछड़ा बछड़ी नाल वच्छा वच्छा अच्छा दुध कितना दे रही जनाब 2 टाइमां दा 12 किलो गारंटी नाल गारंटी हाले परसों सुई ठीक हो गया की डिमांड कर रहे हो है की डिमांड कर रहे हो मोल तो 170 मंगना और फाइनल की करोगे रे है फाइनल फाइनल 160 दी मोबाइल नंबर की है जी 0305 जी जी 922 जी जी 3006 चले जी मुकम्मल डिटेल आ चुकी है भाई को देख लीजिएगा ये उनका ओनर है अगर आप गाय ख़रीदना चाहते हैं तो दोस्तों इनका नंबर मैंने आपके साथ शेयर करवा दिया नंबर पर रब्ता कीजिएगा और इनसे परचेजिंग कर सकते हैं ये देखिए माशाल्लाह शानदार क्वालिटी जी आगे चलते हैं जी मज़ीद आपको कुछ ब्रीड चेक करवाते हैं अगरचे गायें काफ़ी यहाँ से इस वक्त निकल चुकी हैं जो अब तक मौजूद हैं उनका रेट का अंदाज़ा करने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त जो बाकी बात चुकी हैं उनकी प्राइसेस अब क्या चल रही होंगी और बच्चा ना ली है जी इसका बच्चा ना ली है बच्चा नहीं बच्चा मर गया तकरीबन 15-20 दिनों की गाय सूई हुई जी अच्छा 8 किलो दुध बाड़े थे जी अच्छा अच्छा हाँ जी माशाल्लाह चवाई सुबह शवाई कितने बजे माशाल्लाह आपका? हाँ जी सुबह कितने बजे सुबह जी तीसरा सूई जी और की डिमांड कर रहे हो बच्चे डिमांड जी इनकी 1 कर रहे हैं अच्छा हाँ जी। फाइनल की करोगे रे नाल फाइनल 1.5 दी जी ठीक है नंबर दसो अपना नंबर 0305 18 46 949 जी 949 आपका हाँ, निकाल 949 जी जी मोबाइल नंबर आ चुका जी और गाय को एक बार फिर से चेक कर लें ये देखें बड़ी क्वालिटी वाली ये बच्चा साथ नहीं है तो आप भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं जी जी बिल्कुल बिल्कुल शानदार है चलें जी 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 और रब्ता करें जी ख़रीदारी आप इनसे कर सकते हैं और इस तरफ हम बढ़ेंगे और कुछ और गायें चेक करवाने की कोशिश करते हैं ताकि आपको मज़ीद आइडिया करवाया जा सके कि 12 के करीब जब टाइम होता है तो मंडी में जो जानवरों के रेट होते हैं वो किस हद तक डाउन हो चुके होते हैं जी जनाब नहीं अच्छा अच्छा चले जी उन लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे जो रेट देना चाह रहे हो तो ये देखिए इस तरह की गाय ये चोलिस्तानी क्रॉस में है जी साथ इसकी बछड़ा जी जनाब कितना रेट है गां दा सर गां दा कितना रेट मांग रहे हो गां दा 1.35 और दूध दे रही है जी कितना दे रही है 6 किलो दोन टाइम रियायत कितनी हो जाती जी बस को 2-3 हज़ार भी जी 2-3 हज़ार कहते हैं कि मज़ीद डिस्काउंट हो जाएगा अब आपके सामने कंडीशन है और जी तो चलें दोस्तों हमारे साथ गुलाम अली साहब मौजूद हैं जी इनसे भी ज़रा आइडिया ले लेते हैं कि आज सस्ती गायें किस किस रेट वाली इनके पास मौजूद हैं बच्चों के बगैर अक्सर होती है इनके पास तो वो इससे शुरू कर लेते हैं अस्सलाम वालेकुम गुलाम अली भाई। वालेकुम सलाम गुलाम अली साहब कितनी गावां लेके आए हो हम 8-7 खड़ी ने इसके सर ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਦੁੱਧ ਕਿੰਨਾ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ और रेट ਕੀ ਹੈ सर दो टाइम ਦਾ 5 किलो ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਸਿਰਫ 85000 ਹੈ जी जी प्यार मुहब्बत हो जाना कोई दोस्त रब्ता करे थे ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਦੁੱਧ ਦੇ और रेट ਇਹ ਸਾਹੀਵਾਲ ਚ ਚੋਲਿਸਤਾਨੀ ਦਾ ਕਰਾਸ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਦੁੱਧ 3 ਕਿਲੋ 2 ਟਾਈਮ ਦਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਇਹਦਾ ਸਿਰਫ 75000 ਰੁਪਏ ਹੈ ਸਿਰਫ 75000 75 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ 75000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਗਾਈਆਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ख्याल है कि इससे बढ़िया और बात तो कोई हो नहीं सकती ये देखिए ठप्पा देख ले रेवड़ की गाय और सर दूध कितना दे रही है गाय? ਦੁੱਧ ਦੇ ਥੱਲੇ 8 ਲੀਟਰ 2 ਟਾਈਮ ਦਾ ਸਿਰ जी ਭਾਈ जी ਬੱਚਾ ਇਹਦਾ ਮਾਰ ਕੇ ਗਾਂ ਇੱਕ ਥਣ ਤੋਂ ਤਿੱਲੜੇ अच्छा जी और की डिमांड है जनाब ਇਹਦੇ 1,05,000 ਰੁਪਏ जी 1,05,000 इसका डिमांड कर रहे हैं जी आगे की तरफ बढ़ते हैं आपको इस गाय का रेट भी पूछ के देते हैं ये देखें और गुलाम अली साहब की कहते हो कितना दूध दे और रेट की है सर ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਦੁੱਧ ਦੋਵਾਂ ਟਾਈਮਾਂ ਦਾ 3 ਕਿਲੋ ਇਹਦਾ 75000 ਰੁਪਏ ठीक हो गया नंबर दसो जनाब अपना। 0301 15 13 946 ठीक हो गया चलिए मुकम्मल डिटेल आ चुकी है गायों को मैंने आपको डिटेल के साथ चेक करवा दी है अगर आप इनमें से कोई भी गाय खरीदना चाहें तो नंबर पर रब्ता कीजिएगा बाकी डिटेल लेकर वहाँ पे जाकर गायों को देखभाल के आप अपने साथ लेके जा सकते हैं और ये गाय भी चेक करें इसका रेट भी पूछ के देते हैं भाई से कि क्या डिमांड कर रहे हैं और किनवा सुबह है जनाब इस गानों हाँ जी चौथा सुबह है जी और बछड़ा बछड़ी नाल हाँ जी बच्चा है बच्चा जी हाँ जी कितना दूध दे रही दोवां टाइमां दा ये 4 किलो शाम ਨੂੰ 3 किलो सुबह ਨੂੰ ठीक है की डिमांड कर रहे हो ਇਹਦੇ 125 फाइनल की करोगे रियायत नाल ਫਾਈਨਲ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ 120 नंबर दसो अपना ਨੰਬਰ ਮੈਨੂੰ ਬੈਲ ਲਿਖੋਣੇ तेरे खोल 0305 पूरा 3452 ठीक हो गया चलिए मुकम्मल डिटेल आ चुकी है गाय को मैंने डिटेल के साथ आपको मज़ीद भी चेक करवा देते हैं ये देखें फाइनल प्राइस है जी रब्ता करें ख़रीदारी आप इनसे कर सकते हैं जी और ये चेक करें माशाल्लाह चोलिस्तानी ब्रीड मोट बर थान है जी बेहतरीन हवाना बाकी स्ट्रक्चर भी आपके सामने तो देखेंगे कि इसकी प्राइस क्या इस वक्त सेकंड टाइम ये डिमांड कर रहे होंगे तो वो भी आपके साथ शेयर करवाने की कोशिश करेंगे शानदार क्वालिटी जी बच्चा बड़ा शानदार है बाकी प्राइस का आइडिया लेते हैं कि क्या डिमांड करें जी अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम सलाम जनाब नाम दसो भाई मोहम्मद आसफ अच्छा आसिफ साहब किनवे सुबह से गां जी पहला सुआ जी पहला सुबह सर कितना दूध दे रही है दुध दे रही 12 किलो बछड़ी बछड़ा बच्ची जी ठीक है की डिमांड कर रहे हो
डिमांड तो 2 कर रहे हैं जी। अच्छा ते 2 रेट लाख। नाल कितना करोगे फाइनल आखिरी 1,75,000 रुपया जी। मजीद को प्यार मोहब्बत 1,75,000 और कोई 1,000 ਦੀ ਕਸਮ जी नहीं पाई हजार दो दी मजीद कंसेशन हो जासी जी। सेकंड टाइम हो चुका है मतलब की सोचा कि सुबह सेल हो जाए तो बड़ी गल होंदी है बड़ी चंगी लेकिन गल पिछले होई। टाइम तक रेट डाउन भी हो जाते हैं नहीं जी नहीं मैनू रेट सुबह वाला लग रहा जी। अच्छा ਤੁਸੀਂ मतलब ਹੁਣ ਸੁਬਹ ਵਾਲਾ ਰੇਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਦਿਓਗੇ बिल्कुल दे देवांगे मिलता भी दोगे। पिया तो दे भी देवांगे। ਅੱਛਾ ਦੱਸੋ ਕਿੰਨਾ ਲੱਗਾ ਸੀ ਅੱਜ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਕਰਨੀ ਨੇ ਭਰਾ ਚਲੋ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਰਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ 55,000 लगे ਅੱਛਾ 1,55,000 1,55,000 जी। ਚਲੋ ਜੀ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੱਸੋ ਜੀ 0303 जी जी 042 3530। जी 35-30 आप तक इनका मोबाइल नंबर आ चुका जी कहते हैं कि 1,55,000 इनको लग चुका है तो वो भाई ने रेट जो है वो अपना एक्सपोज कर दिया अगर आपको ये गाय पसंद हो रब्ता करें ख़रीदारी आप इनसे कर सकते हैं जी मोबाइल नंबर आप तक आ चुका है बाकी डिटेल आप इनसे ले सकते हैं जी आगे की तरफ बढ़ेंगे जी आपको कुछ मज़ीद ब्रीड चेक करवाते हैं और ये देखें आपको चोलिस्तानी साहिवाल गायें इस मंडी से मिलेंगी जी मदरसा मंडी जी डिस्ट्रिक्ट भावन नगर और ये मंडी दोस्तों बरोज़ हफ्ते वाले दिन लगती है तो मैं घूम फिर के उसी जगह पे आ चुका हूँ दोबारा से और ये ब्रीड मैंने आपको घूम फिर के टोटल ही तकरीबन चेक करवा दी है आज की शॉर्टेज की वजह से टाइम जो है वो तो काफ़ी गुजर चुका है जिसकी वजह से भरपूर जो जानवर थे वो मैं आप तक नहीं पहुँचा पाया कुछ मेहमान थे पिशावर के जो भी आज जानवरों की भरपूर कवरेज नहीं हो पाई तो उसके लिए मैं अपने बाकी व्यूवर से माजरत खान जो वीडियो के बारे में आप अपनी राय का इज़हार करना वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करके आप हमारी हौसला अफजाई कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट भावन नगर की मदरसा मंडी से अगली वीडियो तक हम आपसे इजाज़त चाहेंगे जी अपना बहुत सारा ख्याल रखना और हमें दुआ में याद रखना जी अल्लाह ने के बाद।